आजकल या कोई भी जिसको खांसी सांस की समस्या हो या लंग्स की क्रॉनिक समस्या हो, उनका यही क्वेश्चन होता है कि सर चावल खाने से ये बढ़ जाएगा, दही खाना चाहिए कि नहीं। तो उनको ये बता दूं, अगर आप किसी भी बीमारी से पीड़ित हैं, डायबिटिक नहीं है, तो मीठी चीज़ से बचें, लेकिन आप दही और चावल खा सकते हैं। बस ये है कि उसका समय सही होना चाहिए। रात को आप दही का सेवन ना करें और रात को ज़्यादा चावल ना खाएं। गरम ताज़ा चावल खा सकते हैं थोड़ी मात्रा में अगर आप डायबिटिक नहीं है। और दूसरा, आप दही भी अपना जीरा या जो सॉल्ट डाल के या गुड़ डाल के ले सकते हैं, क्योंकि ये आपके पेट के लिए फ़ायदेमंद है। अगर आपका पेट सही है तो सांस की भी समस्या सही रहेगी। जब तक आपको इन चीज़ों से एलर्जी नहीं है जो कि डॉक्यूमेंटेड हो टेस्ट में, तब तक आप किसी चीज़ को बिना किसी अफवाह या बिना किसी प्रूफ के उसे छोड़े नहीं।